यह है मेरठ की जिमखाना रोड पर काले की पाव भाजी। अगर आप मेरठ में रहते हैं, स्ट्रीट फूड पसंद करते हैं, तो एक बार ट्राई करके हमें कमेंट्स में बताइए कि इनकी पाव भाजी आपको कैसी लगी। I ain't gonna lay back, pray that someone's gonna help me. Ain't nobody like that. I ain't gonna wait, that's all fact. Give me one shot. आइए कुछ कस्टमर्स के रिव्यूज़ भी सुन लेते हैं। मेरठ की सबसे बेस्ट पाव भाजी मेरे को यहीं की लगती है। हम रेगुलर आते हैं यहाँ पे और मेरे को नहीं लगता इससे बेस्ट पाव भाजी मेरठ में कहीं पर है। कब से आ रहे हैं यहाँ पे? मैं छोटा था तभी से आ रहा हूँ। अच्छा, बचपन से आ रहे हैं आप? हम तो पाव भाजी खाने के लिए निकलते हैं तो यहीं पे आते हैं, डायरेक्ट और नहीं जाते हैं। हमें यहाँ का स्वाद इतना अच्छा लगता है। Born a rock star in this life, gon' live it up on the attack. Baby, I'm bad.